आज हम देखेंगे फिलिप्स का EV300 ट्रिलॉजी वेंटिलेटर। वेंटिलेटर को चालू करने के लिए राइट में जो बटन दिया हुआ है उसको आप दबाइए तो वेंटिलेटर शुरू हो जाएगा। न्यू पेशेंट पे दबाने के बाद आपको सेटिंग्स मिलेंगी, तो उसमें जो पेशेंट के पैरामीटर्स है, जो प्रिस्क्रिप्शन के वैल्यूज़ है जो आपको वेंटिलेटर में सेट करना है वो आप डाल सकते हैं। चेंज करने के बाद एक बार एक्नॉलेज करना पड़ेगा आपको। अगर आपका सर्किटरी कम्प्लीटली रेडी है पेशेंट पे लगाने के लिए, सब जितने भी चीज़ें हैं वो सब सही है, तो आप स्टार्ट वेंटिलेशन दबा के आप वेंटिलेशन शुरू कर सकते हैं। और अगर आपको लगता है कि नहीं कुछ अलग चेंजेस करने हैं पैरामीटर्स को, तो आप ये सेटिंग का बटन दबा के कोई भी पैरामीटर आप जो है आप चेंज कर सकते हैं। जैसा कि आप देख सकते हैं जो भी बटन को हम दबा रहे हैं वो नीले कलर के रंग में है और ये उभरा हुआ है, और जो भी सेटिंग है वो आपके नीचे में दिया हुआ है। यहाँ से आप सर्किट का टाइप, सर्किट का साइज और ह्यूमिडिफिकेशन बदल सकते हैं। सर्किट के बाद आप मोड्स का बटन आपको दबाना पड़ेगा। मोड का बटन दबाने के बाद आपको जो वेंटिलेशन का ऑप्शन आपको चाहिए वो आप नीचे से सिलेक्ट कर सकते हैं। आपको मोड्स एवैप्स चाहिए तो आपको ये ध्यान रखना पड़ेगा कि सर्किट पैसिव हो। आपको एवैप्स ST, PSV और AC/PC मोड में मिल जाएगा। अब हम लोग कुछ सेटिंग्स चेंज करेंगे, जैसे प्रेशर कंट्रोल में मैक्स और मिनिमम का कंट्रोल, अधिकतम और न्यूनतम दबाव का कंट्रोल इससे कर सकते हैं। आपको देखो राइट और लेफ्ट में जो स्केल पे जो चीज़ें दिख रही हैं वहाँ से आप लोग चेंज कर सकते हैं, ठीक है। उसके बाद सेट होने के बाद एक्सेप्ट कीजिए और स्टार्ट वेंटिलेशन दबाएंगे। जब स्टार्ट वेंटिलेशन दबाएंगे तब वेंटिलेशन चालू होगा। और जैसे आपने मोड्स में किया था वैसे ही अलार्म्स का सेटिंग्स है। अलार्म्स में अलार्म का बटन राइट में ऊपर में आपको दिख रहा रहेगा। उसके बाद ये जो बार है ये आपको इसको एडजस्ट करना पड़ेगा लोअर और अपर लिमिट के लिए, न्यूनतम और अधिकतम कब हमको वो अलार्म चाहिए। तो इस प्रकार से हम लोग अलार्म भी सेट कर सकते हैं। किसी पेशेंट को एक या दो प्रिस्क्रिप्शन चाहिए रहता है, कभी एक टाइप का वेंटिलेशन, कभी दूसरे टाइप का। तो ऐसे में ये वेंटिलेटर में हम लोग सबको स्टोर करके रख सकते हैं और जब जैसा ज़रूरत पड़े हम लोग उसी को स्टार्ट कर सकते हैं। अपने हिसाब से नामकरण कर सकते हो चीज़ों का, और जब सिलेक्ट हो जाए तब उसको एक्सेप्ट कर दीजिए। डेमो के लिए हम लोग एक सेटिंग करेंगे, इसमें सब सेम सेटिंग ही रहेगा, लेकिन ह्यूमिडिफिकेशन हम लोग उसको ऑन कर देंगे। सब कुछ तैयार हो, पेशेंट सर्किट लगा हुआ हो, तब आपको जब वेंटिलेशन स्टार्ट करना है तब आपके पास दो विकल्प हैं वेंटिलेशन चालू करने के, दो ऑप्शंस है। आप सेटिंग्स में देखिएगा एक ड्रॉप बॉक्स है, उसको आप दबाएंगे तो वो सेटिंग्स आ जाएगा प्रिस्क्रिप्शन, उसको आप दबा के भी आप चालू कर सकते हैं। या फिर आप होम में जाइए और यहाँ पे जो सिर्फ प्रिस्क्रिप्शन है उसको सिलेक्ट कीजिए और फिर स्टार्ट वेंटिलेशन दबा दीजिए। अब वेंटिलेशन शुरू हो गया है। हम लोग चार तरीके के सर्किट यूज़ कर सकते हैं फिलिप्स EV300 में: पैसिव सर्किट, एक्टिव पैप सर्किट, एक्टिव फ्लो सर्किट और ड्यूल लिंब सर्किट। अब हम एक एक करके सारे सर्किट देखेंगे। पैसिव सर्किट में हम लोग देख सकते हैं एक बैक्टीरिया फिल्टर होता है, एक ट्यूबिंग रहेगा और एक एक्सेलेशन पोर्ट रहेगा। बैक्टीरिया फिल्टर और ट्यूबिंग को इंस्पिरेटरी पोर्ट में कनेक्ट कर दे कुछ इस प्रकार से, और फिर एक एक्सेलेशन पोर्ट रहेगा, उसको आपको सामने लगाना है एक्सेलेशन के वक्त, या फिर हम लोग जब नॉन वेंटेड मास्क यूज़ कर रहे हैं तब इसका उपयोग करना बहुत आवश्यक है। ये पूरा हुआ पैसिव सर्किट। अब एक्टिव पैप सर्किट। एक्टिव पैप सर्किट में बैक्टीरिया फिल्टर रहेगा, ट्यूबिंग रहेगा, एक्टिव एक्सेलेशन वाल्व रहेगा, एक्सेलेशन वाल्व लाइन और प्रॉक्सिमल प्रेशर लाइन रहेगा। अब इसको सेम वैसे ही इंस्पिरेटरी पोर्ट में बैक्टीरिया फिल्टर और ट्यूबिंग को अटैच करना है। प्रॉक्सिमल लाइन को प्रॉक्सिमल प्रेशर पोर्ट के वहाँ पर लगाना है। अब एक्टिव एक्सेलेशन वाल्व को एक्टिव एक्सेलेशन वाल्व कनेक्शन के वहाँ लगा दें। इस प्रकार एक्टिव पैप सर्किट को हम कनेक्ट करेंगे। अब हम देखेंगे एक्टिव फ्लो सर्किट। एक्टिव फ्लो सर्किट में बैक्टीरिया फिल्टर, ट्यूबिंग, एक्टिव एक्सेलेशन वाल्व लाइन, प्रॉक्सिमल प्रेशर लाइन और फ्लो सेंसर केबल रहेगा। एक्टिव पैप सर्किट जैसा ही है, पर इसमें फ्लो सेंसर साथ में लगा हुआ है। देखिए बस सिर्फ इसमें फ्लो सेंसर लगाना है हमको कुछ इस प्रकार। अभी पेशेंट अनुसार एडल्ट पीडियाट्रिक के अनुसार हमको फ्लो सेंसर जो है लगाना पड़ेगा। आप देख सकते हैं कैसे फ्लो सेंसर को लगाना है। अब सर्किट के आगे इसको लगा दीजिए कुछ इस प्रकार। ये एक्टिव फ्लो सर्किट कंप्लीट हो गया। अब हम देखेंगे ड्यूल लिम्ब सर्किट। ड्यूल लिम्ब सर्किट में इंस्पिरेटरी लिम्ब रहेगा, एक्सपिरेटरी लिम्ब रहेगा और दो बैक्टीरिया फिल्टर्स के साथ एक प्रॉक्सिमल प्रेशर लाइन, फ्लो सेंसर और केबल
और साथ में डुअल लिम एक्सलेशन वॉल्व भी रहेगा। इंस्पिरेटरी एंड के वहाँ पर बैक्टीरिया फिल्टर पहले लगाएं, फिर उसके बाद इंस्पिरेटरी ब्लू लिम को वहाँ पर लगा दीजिए। प्रॉक्सिमल लाइन को प्रॉक्सिमल प्रेशर पोर्ट के वहाँ पर लगा दीजिए। अब अंदर की तरफ ड्यूअल लिम AEV को अटैच कर दीजिए। अब अटैच करने के बाद आपको एक बैक्टीरिया फिल्टर लगाना पड़ेगा। उसके बाद जो एक्सपिरेटरी लिम है उसको कनेक्ट कर दीजिए। अब फ्लो सेंसर को फ्लो सेंसर कनेक्टर के वहाँ पर इंसर्ट कर दीजिए नॉच मैच करके। उसके बाद जो फ्लो सेंसर है इसको एक प्रॉपरली अटैच कीजिए। ये एक ही तरफ अटैच हो पाएगा तो आपको मिस एंड मैच ऐसा कभी प्रॉब्लम नहीं आएगा। फिर आपको ये ट्यूब के फ्रंट एंड में लगा देना है। तो ये रहा ड्यूल लिम सर्किट का सेटअप। अब देखेंगे विंडो सेटअप। इसका नेविगेशन पूरा टच है, राइट साइड में बटन है इसको ऑन करने का, आप इसको दबा के ऑन कर सकते हैं। फिर ये पूरा फुल मेन्यू आ जाएगा। स्क्रीन के लेफ्ट साइड में प्रिस्क्रिप्शंस दिया हुआ है, अगर आपने एक दो प्रिस्क्रिप्शन सेव करके रखा है तो वो सेव रहेगा। और फिर स्टार्ट वेंटिलेशन अगर आप दबाते हैं तो वही प्रिस्क्रिप्शन में स्टार्ट हो जाएगा। एक दो आपका प्रिस्क्रिप्शन है तो नंबर ऑफ प्रिस्क्रिप्शन जो है वो इसमें सेव कर सकते हैं। जब कभी भी हमको सेटिंग के लिए डाउट होता है तो जैसे एक बार आपने वो चीज़ दबाया, जैसे अभी राइस टाइम दबाया, उसके बाद ये क्वेश्चन मार्क का बटन दबाना है तो वो आपको सारी जानकारी देगा कि ये क्या है। पाना का सिंबल आएगा आपको एक स्पैनर का, वहाँ से आप अलग अलग ऑप्शंस पे जा सकते हैं, डिवाइस ऑप्शंस पे जा सकते हैं। ऐसे अलग अलग सेटिंग्स जो है आप सिलेक्ट कर सकते हैं। फिर ये डाटा ट्रांसफ़र में अलग अलग चीज़ें हैं। फिर आता है इन्फॉर्मेशन, ये डिवाइस के बारे में जानकारी देगा, डिवाइस और सॉफ्टवेयर के बारे में। कैलिब्रेशन एंड सेटअप में जाएंगे तो आप देख सकते हैं यहाँ पर O2 कैलिब्रेशन, CO2 कैलिब्रेशन दिया रहता है। यहाँ पे 21 एंड 100% FI2 का कैलिब्रेट कर सकते हैं। अब हम आते हैं अलार्म्स एंड इवेंट्स लॉग्स पे। इनके लॉग्स रहेंगे वो आपको मिल जाएंगे। और यहाँ पर प्रिस्क्रिप्शन प्रेफरेंसेस को कोई बैकग्राउंड अच्छा लगता है, उसको चेंज करना है तो पेशेंट फ्रेंडली बनाना है तो आप इसमें चेंजेस कर सकते हैं। नीचे में देखिए एक क्लॉक है और उसके बाजू में एक अप का सिंबल है, वहाँ पे आप स्क्रीन लॉक वहाँ से कर सकते हैं ये दबा के। इस डिवाइस में दो बैटरी हैं। जैसे ही आप इसका आइकॉन दबाएंगे आपको दिख जाएगा इंटरनल और डिटैचेबल में कितना बैटरी बैकअप बचा हुआ है। उसके बाजू में देखिए एक पूरा फुल अनलॉक का आइकॉन लगा हुआ है, तो उसका मतलब है हम लोग के पास अभी डिवाइस का फुल एक्सेस है। अब जब आपको वेंटिलेट करना है तब आप पूरा सेटिंग कर लीजिए, उसके बाद ट्यूबिंग लगाइए, उसके बाद प्रिस्क्रिप्शन में जाइए और सही प्रिस्क्रिप्शन चुन के स्टार्ट वेंटिलेशन दबा दीजिए। अगर वेंटिलेट करते करते कभी अगर हो सकता है सर्किट निकल जाए तो फिर आपको एक हाई प्रायोरिटी अलार्म मिलेगा। ऐसे समय में आपको वापस से सर्किट लगाना पड़ेगा तभी ये अलार्म बंद होगा। तो अगर जानकारी लेनी है कि कौन से अलार्म्स आए हैं तो ऊपर में एक मेन्यू है उसको दबाइए तो आपको पूरा लिस्ट आ जाएगा कि क्या क्या अलार्म्स आए हैं। और आपको अलार्म हटाने के लिए जो पुराना आगे चले गए हैं रीसेट दबाइए, चला चला। इसमें एक अलार्म साइलेंस का भी बटन है जिसको आप दबा के अलार्म को कुछ देर के लिए बंद कर सकते हैं। इस वेंटिलेटर में अलग अलग डिस्प्ले पैटर्न है। किसी को अगर जैसे बार ग्राफ ज़्यादा देखना है या फिर दूर से ज़्यादा नंबर्स देखने हैं या फिर आपको ग्राफ देखना है तो उस हिसाब से ज़रूरतों के हिसाब से हम डिस्प्ले का पैटर्न जो है ये सिलेक्ट कर सकते हैं। हम व्यूज का ऑप्शन यूज करके अलग अलग डिस्प्ले पैटर्न सिलेक्ट कर सकते हैं। इसके बाद आपको अगर लगता है कि अभी प्रिस्क्रिप्शन चेंज करना है तो देखिए राइट साइड टॉप में दबा प्रेस करना है। उसके बाद हम लोग प्रिस्क्रिप्शन को चेंज कर सकते हैं। ये मैसेज पढ़िए और उस हिसाब से हम लोग को देखना है कि सब चीज़ें है कि नहीं, फिर ही आप जो है प्रिस्क्रिप्शन चेंज कीजिए। ट्यूबिंग देख लीजिए आप कौन सा लगाए हैं, फिर ही ये सब कीजिएगा। बटन को वापस दबाएंगे तो स्टैंड बाय या पावर ऑफ का ऑप्शन देगा। स्टैंड बाय दबाएंगे तो वेंटिलेशन बंद हो जाएगा, डिवाइस स्टैंड बाय पे रहेगा। अगर आपको कस्टमाइज्ड बैकग्राउंड चाहिए लिमिटेड एक्सेस वाला तब आपको क्या करना है, इस पैनल का सिंबल दबा के डिवाइस ऑप्शंस में जाना है, फिर जो है यहाँ पर जो मेनू चेंज कर देना है। अब आप देखेंगे होम स्क्रीन में जाके कि बैकग्राउंड जो है लिमिटेड एक्सेस में चेंज हो गया है। और कभी आपको लगे कि तुरंत हमको फुल एक्सेस चाहिए तो क्लॉक और अलार्म साइलेंस की को 5 सेकंड तक दबा के रखिए। जैसे ही 5 सेकंड आप दबाएंगे एक कंफर्मेशन मैसेज आएगा स्क्रीन पे, आप उसके अनुसार आगे बढ़ सकते हैं। अब कुछ एक्सेसरीज देख लेते हैं कि क्या क्या हमको मिलता है। इसके रूप में आप लोग पोल स्टैंड हो सकता है, डिटैचेबल बैटरी, एयर इनलेट फोम फिल्टर, USB कनेक्टर, व्हीलचेयर माउंट, ये सब आप ले सकते हैं एक्सेसरी के हिसाब से।
ये वेंटिलेटर में एक फोम फिल्टर रहता है जो कि बाहर की धूल गंदगी से इसको बचाता है। एक एयर इनलेट फोम फिल्टर रहता है जो कि डस्ट से बचाता है। इसको सिर्फ पिंच करके आप बाहर निकाल सकते हैं। नया लगाने के लिए आपको उसको प्लेस करना है और थोड़ा सा एडजस्ट कर देना है। इस वेंटिलेटर में अलग अलग डेटा ट्रांसफ़र का भी ध्यान रखा गया है। जैसे अगर आपको SpO2 या फिर E2CO2 का डेटा आपको वेंटिलेटर में चाहिए, SpO2 देखने के लिए हमको SpO2 का केबल यहाँ पर सामने लगाना पड़ेगा USB कनेक्शन में। अब आप देख सकते हैं कि SpO2 का जो पैरामीटर है वो दिख रहा रहेगा लेफ्ट साइड के विंडो में। अब हम देखेंगे कि यहीं पर EtCO2 अगर हमको देखना है तो वो कैसे देखेंगे। CO2 देखने के लिए आपको जैसे पहले का केबल लगाए थे वैसे ही आपको वापस एक केबल लगाना पड़ेगा USB। अब आपको पेशेंट और ट्यूब के अनुसार आपको एयरवे अडेप्टर लगाना पड़ेगा। ये आप देख सकते हैं, ये एयरवे अडेप्टर आपको इस प्रकार से कुछ लगाना पड़ेगा। EtCO2 मॉनिटरिंग के पहले आपको रिकमेंड किया जाता है कि आप इसको कैलिब्रेट कर ले सेंसर को। कैलिब्रेशन के लिए आपको राइट साइड में जो स्पैनर का सिंबल है वो दबाना पड़ेगा, फिर कैलिब्रेशन एंड सेटअप, फिर CO2 सेंसर कैलिब्रेशन। जैसा स्क्रीन में इंफॉर्मेशन आ रहा है उस हिसाब से आप चलते जाइए तो ये जो EtCO2 है ये कैलिब्रेट हो जाएगा। कैलिब्रेशन होने के बाद इसको ट्यूब के एंड में लगा दीजिए। इसमें एक व्हील चेयर माउंट भी आता है जो कि कस्टमाइज जो व्हील चेयर्स है उसमें ये स्लाइडर माउंट से माउंट हो सकता है। कुछ इस तरह से ये माउंट हो जाएगा व्हील चेयर पे। इस वीडियो में हम लोग वेंटिलेटर को कैसे सेट करना है और किस प्रकार से थोड़ा बहुत लगाना है इसकी जानकारी ली। आप जितना वेंटिलेटर के साथ रहोगे उसका इस्तेमाल करोगे आप वेंटिलेटर के बारे में उतनी ज़्यादा आप सजग हो पाओगे, उसके बारे में उतनी जानकारी मिलेगी और आप पेशेंट हित में और अच्छे से काम कर पाओगे।